दोस्तों, मुर्गी पालन एक ऐसा बिजनेस है जिसमें प्रॉफिट मार्जिन और बिजनेस की तुलना में काफी ज्यादा होता है और इसको आप कम से कम पूंजी में भी स्टार्ट कर सकते हो। तो इस बिजनेस को स्टार्ट करने के 1.5 से 2 महीने में ही प्रॉफिट आना शुरू हो जाता है। दोस्तों, यह बिजनेस सही ट्रेनिंग और सही जानकारी के साथ शुरू किया जाए तो यह बिजनेस आपको माला माल भी कर सकता है। तो इस बिजनेस में बहुत सारे किसान कम जानकारी के साथ स्टार्ट करते हैं और कुछ ही टाइम में उनको लॉस होता है। दोस्तों, मुर्गी पालन में सही ब्रीड का चुनाव करना बहुत ज्यादा जरूरी है। दोस्तों, आपको इस चैनल पे पोल्ट्री फार्मिंग से रिलेटेड A to Z जानकारी मिल जाएगी, जिसको देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।